हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं अच्छे ही होंगे। जी हाँ गाइस, आज मैं आप सभी को रेलवे प्लेटफार्म के बारे में बताने जा रहा हूं। जी हाँ गाइस, आपने बिल्कुल ठीक सुना। विश्व का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफार्म कहां पर है। जी हाँ गाइस, विश्व का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफार्म गोरखपुर में स्थित है, जो कि 4483 फीट बड़ा रेलवे प्लेटफार्म है। जी हाँ गाइस, वो विश्व का सबसे बड़ा प्लेटफार्म है। ऐसे ही वीडियो और फैक्ट्स देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, ताकि आने वाली हमारी सभी वीडियो आप तक तुरंत पहुंच सके।